राम राम दोस्तों। मैं आज आपको बताना चाहूँगा कि जो सीलिंग फैन है हमारा, उसका जो कनेक्शन होता है वो किस प्रकार किया जाता है। कभी-कभी दोस्तों आपने देखा होगा कि किसी फैन के अंदर सिर्फ 3 वायर ही होते हैं। उसका कनेक्शन किस प्रकार होगा और आप समझेंगे कि इस फैन के अंदर 4 वायर है तो इसका कनेक्शन कैसे होगा। तो दोस्तों आप हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और घंटी के बटन को दबाना ना भूलें ताकि हमारा जो अगला वीडियो आएगा उसकी जानकारी आपको मिल सके। तो दोस्तों मैं आपको बारीकी से समझाता हूँ कि इस फैन का जो कनेक्शन है वो किस प्रकार किया जाता है। तो दोस्तों इसके लिए हमने पहले ये मोटर है सीलिंग फैन की, तो इसके बारे में आपको मैं बताऊंगा, फिर उसके कनेक्शन के बारे में आपको समझाऊंगा। पहले ये समझना होगा हमारा सीलिंग फैन के अंदर दो प्रकार की वायरिंग होती है। एक प्रकार की वायरिंग तो ये जो अंदर की है और एक ये बाहर वाली वायरिंग है। तो अंदर की वायरिंग को हम क्या बोलेंगे, स्टार्टिंग वायरिंग बोलेंगे, जो हमारे कैपेसिटर से जुड़ेगी सीधी। और जो बाहर वाली वायरिंग होगी उसको हम रनिंग वायरिंग बोलेंगे। ये हमारी स्टार्टिंग कॉइल है, ये हमारी रनिंग कॉइल है। तो दोस्तों आप समझते होंगे कि ये मैंने 4 तार निकाल रखे हैं, तो ये किस प्रकार से निकाले हुए हैं उसके बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हमारी जो ये स्टार्टिंग की कॉइल है, इसमें जो स्टार्ट करते हैं हम फैन को बांधने के लिए, तो इसमें पहला जो हमारा छोर होता है कोयल का, वो स्टार्ट करते हैं तो ये स्टार्टिंग कोयल के अंदर 2 तार होंगे और 2 ही हमारे रनिंग के तार निकलेंगे। तो दोस्तों हम यहाँ से कोयल को स्टार्ट करते हैं तो हमारा एक तार निकल जाएगा। उसके बाद में हम इसको इस प्रकार से बांधते हुए एंड तक पहुँच जाएंगे तो वो एंड तार होगा उसका। तो इसमें हमने ये जो हमारा स्टार्टिंग तार है और ये हमारा एंड का तार है। तो जो ये रनिंग कॉइल के 2 तार हो गए और 2 हमारे स्टार्टिंग कॉइल के तार होंगे। तो दोस्तों क्या होता है कि कभी-कभी 3 वायर होते हैं किसी फैन के अंदर। तो उसका क्या मतलब होता है कि अंदर वाली जो ये कॉइल है और एक बाहर वाली कॉइल है, इनके तार को एक करके फिर एक तार बाहर निकाल देते हैं और फिर 2 तार को अलग लगा के बाहर निकाल देते हैं। इस प्रकार वो 3 तार हो जाता है। उसका वीडियो मैं अगले वीडियो में आपको समझाऊँगा। तो आप हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, तो आपको मैं बताता हूँ। इसके अंदर हमने जो ये ब्लैक वायर लगा रखा है, ये हमारा जो स्टार्टिंग कॉइल है, इसका है। और ये दूसरा तार है, ये हमारा रनिंग कॉइल का है। तो ये 2 तार हमारे रनिंग कॉइल के हो गए। तो दोस्तों आप देख लेना कि ये शुरू का है, ये एंड का तार है। तो हमने ये 2 तार लगा रखे हैं और फिर हमारा ये ब्लैक तार है। तो ये हमारे जो अंदर की कॉइल है जिसको हम स्टार्टिंग कॉइल बोलते हैं, 2 तार इसके हैं। तो इस प्रकार ये 4 तार होते हैं। तो अब इसको मैं समझाऊंगा कि इसका कनेक्शन है वो किस प्रकार किया जाता है। तो दोस्तों आपको मैं सीरीज की सहायता से चेक करके बताता हूँ कि ये फैन का जो रनिंग कॉइल की वायरिंग है, इसको मैंने चेक किया। तो ये बल्ब देखना कितना डिम चस रहा है। और एक तार मैं बॉडी के लगा के दिखाता हूँ कि फैन हमारा बॉडी अर्थ तो नहीं है। तो दोस्तों मैंने इसको चेक कर लिया। फिर हमने स्टार्टिंग कॉइल को चेक करते हैं। ये भी हमारा बल्ब है वो डाउन चस रहा है, इसके मतलब हमारा स्टार्टिंग ये जो कॉइल है ये सही है, ये बॉडी अर्थ भी नहीं है। तो दोस्तों मैं आपको एक आसान तरीका समझाता हूँ, इसका कनेक्शन है कि वो किस प्रकार किया जाता है। तो दोस्तों हमने अलग अलग वायर है, इनको मैं छील लेता हूँ पहले। दोस्तों ये जो हमारा रनिंग कॉइल का तार है और ये स्टार्टिंग कॉइल का तार है, इसको मैं लूपिंग कर देता हूँ। देखो दोस्तों मैंने लूपिंग कर दिया है। अब ये एक तार हो गया है और 2 तार ये हो गया है। इसके मतलब इस फैन के अंदर ये अब 3 वायर है। तो अब ये किस प्रकार कनेक्शन होंगे, ये हमारा जो 2 तार बच गए उनके हम सेल लगा देते हैं। दोस्तों हमने सेल लगा दिया है। अब हम सीरीज से चेक करेंगे। ये हमने सीरीज बना रखी है, देखना ये बल्ब जल गया है। तो मैं आपको अगले वीडियो में सीरीज किस प्रकार बनाई जाती है उसका भी जानकारी आपको मैं दे दूंगा।
अब देखना दोस्तों, हमने ये लूपिंग कर रखा है। एक तार तो इस शीशे से लगाइए और दूसरा तार आप कोशिश सिरे से भी लगा लीजिए। तो हमने ये देखना है कि फैन हमारा उल्टा है सुल्टा है। तो दोस्तों मैंने लूपिंग कर दी है स्टार्टिंग कोयल की और रनिंग कोयल की। तो हमारा फैन है वो हमेशा रनिंग कोयल के ऊपर चलेगा। तो हमने पहले लूपिंग की उस तार पर हमने वायर लगा दिया है सीरीज का। अब ये दूसरा वायर आपको कहाँ लगाना है, हमारी जो रनिंग कोयल है उस पर लगाना है। हमारा पंखा हमेशा रनिंग कोयल के ऊपर चलेगा। स्टार्टिंग कोयल के अंदर क्या होता है कि दोस्तों उसका राउंड कम होते हैं तो फैन जलने की संभावना रहती है। तो मैं अब इसको, ये हमारी स्टार्टिंग कोयल है, इस पर लगाता हूं तो आप देखना ये फैन किस तरफ घूमता है। देखो दोस्तों मैं लगाता हूं तो ये हमारा सही घूम रहा है। और अगर दोस्तों आपका फैन उल्टा घूमता है तो आपको क्या करना होगा, उसके लिए भी मैं आपको जानकारी दे दूं। हमारे रनिंग और स्टार्टिंग कोयल की जो लूपिंग कर रखी है उसके अंदर से फिर हमने ये दो वायर हैं, इसमें जो हमारा स्टार्टिंग वायर ये है तो इसको हम चेंज कर देंगे तो ये पंखा इधर घूम लेगा। तो दोस्तों मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ चेंज करके। ये हमने ये जो ब्लैक वायर है इसको हटा दिया है मैंने और इस ब्लैक को लगा दिया है, लूपिंग कर दी है। और ये ब्लैक है उसको मैंने सेल से लगा दिया है। तो दोस्तों अब आप देखना कि सीरीज से मैं किस प्रकार चेक करता हूँ। ये मैंने लूपिंग कर रखी है, हमारा मेन वायर बना रखा है उसके लगा दिया और अब मैं इसके लगाता हूँ तो ये हमारा पंखा उल्टा घूमने लग गया है। तो इसका सही राउंड क्या है कि सही राउंड ये है कि इस ब्लेक को हटाओ और इस ब्लेक को स्थान पर से जोड़ दो। तो दोस्तों हमारा वैसे भी जो 4 वायर वाला फैन होता है उसका हमने 3 वायर बना लिया है। कई बार क्या होता है कि अंदर से बनाना पड़ता है तो ये हमने बाहर से बना लिए हैं। ये 2 तार को लूपिंग करके एक तार बना लिया है, फिर ये 2 तार यहाँ पर है तो हमारा 3 तार बन चुका है। तो अब हमारा पंखा है वो देखना कि सुल्टा घूमेगा। हमारा पंखा है वो रनिंग करने लग गया है। तो आपको आप कनेक्शन किस प्रकार करने हैं, ये हमारे पास कनेक्शन प्लेट है। आपको पहले क्या करना है कि ये जो लूपिंग कर रखी है हमारा जो ये मेन वायर है उसको हमने पहले लगाना है। मैंने मेन वायर को कनेक्शन प्लेट के अंदर जोड़ दिया है दोस्तों। उसके बाद में ये जो बीच का खाना है उसमें हमने कौन सा वायर आएगा उसके बारे में मैं बताता हूँ कि हमारा ये ब्लैक है जो हमारी स्टार्टिंग कोयल का है वो इसके अंदर लगेगा। मैंने स्टार्टिंग कोयल का लगा दिया है। उसके बाद में हमारा रनिंग कोयल का तार है ये दोस्तों, ये हमारा रनिंग कोयल का है। फैन हमेशा रनिंग कोयल के ऊपर ही चलेगा दोस्तों। ये जो हमने मेन वायर जो लूपिंग द्वारा हमने एक किया है, ये हमारा एक वायर तो इसके लग जाएगा और एक वायर हमारा जो रनिंग कोयल का दूसरा तार है उसके लग जाएगा। तो मैंने इस हिसाब से लगा दिया दोस्तों। अब देख लो हमारा जो मेन वायर है वो एक तो जो लूपिंग की है हमने वायर के उसके लग जाएगा और दूसरा हमारा इस वायर के लग जाएगा। हमारा मतलब ये है कि दोस्तों मैं आपको समझाता हूँ, ये मोटर है इसके। तो दोस्तों ये जो हमारी रनिंग कोयल के तार है ये है, और रनिंग कोयल हमेशा ये बाहर वाली होती है और अंदर वाली कोयल का तार ये है, इसको हम स्टार्टिंग कोयल बोलते हैं। हमने पहले इन रनिंग कोयल और स्टार्टिंग कोयल का एक एक तार को आपस में लूपिंग कर देनी है। लूपिंग कर दी दोस्तों, ये 2 तार बच गए हैं, इसके हमने कैपेसिटर लगा देना है। उसके बाद में करंट किस प्रकार देना है, एक तो तार इसके करंट को देना है और दूसरा तार हमने इसको देना है जो हमारा ये मेन जो कोयल रनिंग की कोयल है उस पर देना है। तो ये दोनों तार रनिंग पर आ जाएंगे और
उसके बाद में अगर आपको फैन उल्टा घूम रहा है तो आपको क्या करना है, जो ये रन का स्टार्टिंग कोयल का वायर है, तो यहाँ पर भी स्टार्टिंग कोयल का जो लूपिंग मैंने कर दी है उसको हटा दो इस प्रकार। और फिर ये दूसरा जो ये स्टार्टिंग कोयल का वायर है उसके साथ में इसकी लूपिंग कर दो, और ये हमारा सेल का बच गया है। और फिर इसके आप करंट का तार एक इसके जोड़ दीजिए और दूसरा इसके जोड़ दीजिए, फिर आपका पंखा है वो सुलटा घूमने लग जाएगा। तो राम राम दोस्तों, आप ज़्यादा से ज़्यादा हमारी वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, घंटी के बटन को दबाना न भूलें ताकि हमारा अगला वीडियो आप तक पहुंच सके। और हम अगले वीडियो में आपको 3 तार वाले फैन के कनेक्शन के बारे में बताएंगे। राम राम।